हेलो गाइस, मैं पहले हमने वो बनाने जा रही हूँ वीडियो। तो आप वीडियो पहले करने से पहले आप लाइक करें, कमेंट करें और फॉलो करें। चलो देखते हैं। मुझे कुछ पता नहीं क्या तलाक के अंदर आता है, मुझे कुछ पता नहीं है, तो अब आएगा फिर देखेंगे। हेलो दोस्तों, मुझे अब पता ना, मुझे कॉल आई तलाक वाले अंकल की, तो वो कह रहे हैं मैं अभी थोड़ी देर में आता हूँ। तो अब देखते हैं कब आता है। ओह माय गॉड, तलाक कहाँ गया है? इसके अंदर क्या चीज़ें हैं? यम्मी ओरियो, चिली मिली। अब प्लेट में डालते हैं इनको। दोस्तों, आपको कैसी चीज़ अच्छी लगती है इनके अंदर से कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो हम पहले देख आते हैं। दोस्तों, मैंने पी लिए, बिस्किट खानी है। थोड़ा सा पानी का एक घूंट लेते हैं। अब मैं कलर येलो कलर आ, तो आप बताएं आपको कौन सा अच्छा कलर लगता है। देखिए, दोस्तों मुझे अब कुछ नहीं पता चला था। मैं खरीदा था, मैं ना भूल गया था। इतने मज़े का था। तो ये वीडियो अभी इधर ही ख़त्म करती है। अगली वीडियो में मिलेंगे। बाय बाय।